Recorded. So we were talking about the computer graphics, okay? And we have a lot of things we talk about. So can anyone tell you what's the difference between vector graphics and raster graphics now? You should be. Anyone tell me about what is the difference between vector and raster graphics? Shabash. Padhana humne do classes. Yes, sir. Vector we use mathematical formulation. Raster is pixelated. Yes. Raster graphics is made up of pixels, and in vector we make using the mathematical formulas. There are many more things which you should add. Okay. So I have given you questions. This Saturday you will submit that. Your questions is mein the. Okay. Like what is megapixel? What is that? Hana? Advantages of computer graphics is the first question. Second question, what is computer graphics? What is pixel? And third question was, what is? The fourth question is, what is megapixel, right? The fourth question. What is megapixel? Answer them, huh? Now, we said that application of computer, this is also your question. Application of computer graphics. In the application of computer graphics, we see computer graph user in presentation. Like presenting PowerPoint slides and all those things where you want to present, or transparencies, we would call them. Entertainment. Entertainment to hai, movies, vagaira, cartoons, and everything, everywhere we use the graphics. Okay? Like 1 minute up and 1 minute down. It is all made up of computer graphics, isn't it? So graphical user interface. Graphical user interface, you make the interface where people interact with that. For example, your desktop, where you interact with the desktop and all. That's called a graphical user interface. AutoCAD, where you use, where you create what? The big designs and all. Computer art, you already know. Virtual reality is like we are meeting together in a virtual manner. Telemedicine is where doctors cure people sitting on a computers and watching their tests, reports, and all that, and then prescribing their medicine and also doing operations using the robots. Image processing, pata hai hai. Education is what we do right now. We are doing the education all using this. So read about them properly. Okay. And I told you one more thing that's called a simulation. What is simulation? It is a method of virtual reality. इसमें हम मतलब पहले डिजाइन के एक मॉड्यूल सेट करते हैं जो हम पिक्टोरियली रिप्रेजेंट करते हैं. सिमुलेशन की क्या क्या एप्लीकेशन? It's the application of simulation. मैंने आपको कहा ना यार आपको पायलट बनना है. वी विल नॉट बी गिवन ट्रेनिंग इन अ एक्चुअल प्लेन, है ना? यू विल बी गिवन इट दैट देयर विल बी अ कैबिन एंड देयर विल बी ऑल कंट्रोल्स एंड देयर विल बी अ कंप्यूटर स्क्रीन्स व्हिच मेक यू फील लाइक एज इफ यू आर फ्लाइंग, बट यू आर नॉट फ्लाइंग, यू आर इन वेयर, यू आर इन अ रूम, ओके? एंड यू आर गेटिंग ऑल दोस थिंग्स व्हाट कैन बी देयर व्हेन यू फ्लाई एक्चुअल एक्चुअल एरोप्लेन. सो दे आर कॉल्ड सिमुलेटर्स. दे आर कॉल्ड व्हाट? Now in the display device, we see firstly there is a CRT. A CRT is a cathode ray tube, okay, which has a control grid and anodes. This is my control grid. This is not focusing system. This we can say it's a focus system, but basically this is a control grid. The control grid passes only few electrons from here. Rest of them it is shielded, and then these anodes. The horizontal and vertical anodes do what? They will point this wherever they want to point. They can move it upwards or downwards, left and right. Okay, so that on the screen, because the screen is not a line, the screen is like a big like this. Okay,
screen of this monitor. It has some surface also, na? So you can move these electrons from left to right or top to bottom, so that anywhere on a screen you can plot. And screen is coated with phosphorus screen. And if we have only one gun, then it is a monochrome. It is a monochrome. But we need also the colors. Then we need three guns. Yes. Then we need what? So CRT has all those things, and it has a focusing system also. So it can have the anodes. There's a vertical anode and horizontal. That deflects that. Okay. Now in a color CRT, we will have three guns. And how we produce the color is using either beam penetration technique or the shadow mask technique. Because we have to create a color now. We have to create different colors, not a single color on the screen. ये मेरा screen है, इस screen के ऊपर मेरे को आप बहुत सारी colors करने, ठीक है? So how I will be using, लेकिन है CRT, ठीक है? अभी CRT मेरे पास, मेरा screen वैसा ही है, इसको पीछे से वो चीजें होती है ना उसको, CRT monitor को, होता ना ऐसे, फिर पीछे से ये होता है उसका, तो ये CRT guns, अब मेरे पास एक gun नहीं होगी, तीन gun होंगे, लेकिन दो techniques हैं, beam penetration and shadow mask. जिससे इन बीम पेंटर शैडो मास्क से क्या होगा, कलर्स प्रोड्यूस होंगे. जो गन्स मेरे पास होंगे, जो यहां से गन है, अब तीन गन है मेरे पास, एक ही नहीं है, कितने हैं? आई हैव थ्री गन्स, 1, 2 and 3, ठीक है? लेकिन कलर का मैकेनिज्म यहां से, कलर प्रोड्यूस करना यहां से, दो तरीके हैं. अगर मैं यहां पे इनको पहले शैडो मास्क करूंगा, शैडो मास्क में यहां पे एक पोरस मटेरियल होता है, एक पोर्स होते हैं यहां पे, उस पोरस मटेरियल में तीन डॉट्स होते हैं, एक ब्लू कलर का डॉट होता है, एक ग्रीन कलर का होता है, एक रेड कलर का होता है. और जो ये तीन गन्स यहां से हैं, दिस थ्री गन्स, ठीक है, एक ये गन है, दूसरा ये गन है, और तीसरा पीछे से है, ठीक है? ये तीन गन्स जो है ना, ये बिल्कुल फोकस करते हैं, एक ब्लू को फोकस करेगा, वो इस पे गिरेगा, इस वाले डॉट पे, दूसरा ग्रीन वाला इस पे गिरेगा, और रेड वाला इस पे गिरेगा. यानी कि मेरे पास ये ब्लू है, ये ग्रीन है, और ये रेड है, ब्लू ग्रीन रेड. और जो गन ब्लू वाला गन है वो इसके ऊपर करेगा, और जो ग्रीन वाला गन है वो इसके ऊपर डालेगा, ग्रीन के ऊपर, और रेड वाला जो है वो रेड पे डालेगा अपनी रेज. और इसके ऊपर जैसे मान लीजिए मेरे पास गॉगल है, ब्लू गॉगल है, मैं लाइट, मेरे पास टॉर्चेस तीन है, लेकिन ब्लू यहाँ पे मिरर है ना, वो ग्लास है, ब्लू ग्लास. जब मैं लाइट इस पर डालूंगा, यहां से क्या निकलेगी? ब्लू लाइट. अगर मैं ऐसे रेड वालूंगा, उस पर टॉर्च लूंगा, वो क्या निकलेगी? रेड लाइट. अगर मैं ग्रीन, तो उस पर क्या निकलेगी? ग्रीन लाइट. ठीक है? सो इसी तरीके से ये ब्लू ग्रीन जो रेड है वो इसके सामने होते हैं, इन पोर्स के अंदर लगे होते हैं. अब मैं, मुझे ये फोकस करना होता है कि मुझे किस पे, ब्लू पे डालना है, ग्रीन पे डालना है, या रेड पे डालना है, या उनकी कॉम्बिनेशन करनी है. अगर मैं उनको कंबाइन करूंगा तो अलग अलग कलर निकलेगा, डिफरेंट कलर निकलेगा, ठीक है ना? ब्लू ग्रीन रेड को मिला के डिफरेंट शेड बनेगी ना, वो शेड फिर बनेगी किस पे? स्क्रीन पे. दैट शेड विल फॉर्म ऑन अ स्क्रीन. ठीक है? सो मेरे पास तीन गन्स होने वाले हैं, जो ब्लू पे, ग्रीन पे और रेड पे, यहाँ पे जो वो होंगे कोटिंग होगी, ब्लू कोटिंग, ग्रीन कोटिंग, रेड कोटिंग होगी, उस पे मुझे फोकस करना है इलेक्ट्रॉन बीम को, और उसी किस्म का कलर यहाँ पे बनेगा. ये समझ आ रहा है? जो बीम पेंट्रेशन मेरे पास है, ये हमें लगता है रैंडम स्कैन्स है, क्योंकि रैंडम स्कैन्स में हम क्या करते हैं काम, उसमें हम एग्जैक्टली वहां पिक्सल्स पे नहीं करते, वहां कहीं पर भी मुझे स्क्रीन का किसी भी पॉइंट पे मुझे होना चाहिए कलर. लेकिन जो मेरा ये है, जो मेरा रैस्टर स्कैन है, उसमें स्क्रीन के किसी के भी जरूरी नहीं है. मैं इधर कर सकता हूँ इसको, मैंने अभी मानो जूम किया, इधर कर सकता हूँ, इधर कर सकता हूँ, इधर कर सकता हूँ, इधर कर सकता हूँ, ये भी एक लाइन बनेगी, इट विल स्टिल बी अ लाइन. लेकिन अगर आप यही मतलब पिक्सल बना रहे हो, लेकिन कर रहे हो रैंडम स्कैन या वेक्टर स्कैन, तो फिर अगर मैं लाइन बना रहा हूँ ऐसे, तो इसमें ये पूरा पिक्सल नहीं कर सकते हो आप इल्यूमिनेट, जो आप रास्टर में करते हो. ठीक है? इसमें बिल्कुल सिर्फ ये लाइन जहां से जा रही है उतना ही स्क्रीन का करना है. बस में आ रही है? यानी कि एग्जैक्टली आपको पता होना चाहिए कि ये लाइन की स्लोप क्या है, फिर इस लाइन को बिल्कुल वहीं पे कलर करना है जहां पे ये लाइन जा रही है. लेकिन रैस्टर स्कैन में क्या होता है, हम देखते हैं कि ये लाइन इस पिक्सल में जा रहे हैं, तो इस पूरे पिक्सल को करो, ये लाइन
इस पिक्सल में जा रहे तो इस पिक्सल को करो, ये लाइन इसमें जा रहे तो इस पिक्सल को करो, ठीक है, यहां से जा रहे इधर तो इस पिक्सल को करो, ये यहां जा रहे इस पिक्सल को करो, ये यहां जा रहे इस पिक्सल को करो, ठीक है, ये यहां जा रहा है इस पिक्सल को करो। नाउ एज यू कुड सी मेरा पिक्सल कभी इधर हो रहा है, कभी इतना ये दोनों हो रहे हैं, फिर ये सिंगल हो रहा है, फिर ये दोनों हो रहे हैं और ये सिंगल हो रहा है, कुल मिला के एक लाइन बनती है। अगर मैं इसको जूम आउट करूंगा, अगर मैं जूम इन करूंगा, मुझे स्टेयर जैसे दिखेगा ये, कैसा दिखेगा ये, इट इज लाइक ए स्टेयर। अगर मैं जूम करूंगा बहुत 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 अंदर जाऊंगा, पिक्सल के ऊपर जाऊंगा, मुझे दिखेगा ऐसे एज इफ ये स्ट्रेट लाइन नहीं है, ये स्टेयर जैसा है। लेकिन जब आप जूम आउट करोगे, ये बात पाती है लाइन अच्छी, मगर अगर बात अंदर आते ये बात स्टेयर की ऐसी समझ आई मैम कैसे ना। देयर इज वन चैट कमिंग अप, दिस चैट पिक्स मैप क्या, ओके ओके, डू यू अंडरस्टैंड व्हाट आई एम सेइंग। वो पिक्स मैप नहीं, बिट मैप होता है शायद, बिट मैप से बनते हैं ना वो पिक्सल्स, वो बताऊंगा मैं बाद में। इसका पर करेंगे ना प्रैक्टिकल, इसका तो पता चलेगा क्या मसला है। अब बीम पेंट्रेशन कैसे काम करेगा, बीम पेंट्रेशन में बीम कितने अंदर घुस गई, जो ये इलेक्ट्रॉन गन की जो ये बीम है ये कितना अंदर जाएगी। हमने इधर रखा है ग्रीन, इधर रखा है रेड, ठीक है, अगर मैंने फुल डाला इस पे रेड पे, ठीक है, मेरा दो कोटिंग्स है इस स्क्रीन की, एक बाहर वाली कोटिंग, एक अंदर वाली कोटिंग। अंदर वाली कोटिंग, ये जो अंदर वाली कोटिंग है ये ग्रीन है और आउटर वाली रेड है। अगर मेरी बीम घुस के रेड पे गई, यानी कि तेज बीम थी, तो ये रेड कलर देगा। अगर बीम रेड पे नहीं गई, इस पे गई ग्रीन पे, हल्की मैंने बीम डाली, वो इधर गई, अंदर नहीं घुस पाई, तो ये जो वाला होगा ये ग्रीन कलर देगा। और अगर मैंने थोड़ी सी ज्यादा कर दी, ना पूरा बीम फास्ट दिया, फुल स्ट्रंग दी, ना पूरी स्लो दी, तो थोड़ी सी यहाँ जाएगी, थोड़ी अंदर जाएगी, इट विल बी कॉल्ड एज, it will give different colors, but it can give only four colors to you. Maghul sir, can I phone? Maghul sir, assalamualaikum. Classes mein chus parna ma, bas sabda class te pat puch pa kya karo, hai na ye? Ek bas sabda na class, main sabdi bhai bhi class, sabdi hoy ke, baba ji. Ek bhi baat ho jal bhi nahi, na ye? Ek bhi baat bhi nahi. Samajh aayi ma bhi kaise na? तो बीम पेनिट्रेशन में क्या होगा कि बीम कितनी आगे जा रही है। मैंने कहा ये कोटिंग रेड है और ये कोटिंग ग्रीन है, अगर हल्की है ग्रीन पे ही चल रही है तो ग्रीन कलर आएगा। अगर बीम पेनिट्रेट कर सकती है, वो हाई स्ट्रेंथ की है, वो रेड पे गई, तो वो यानी कि आपके पास यहाँ पे दो कोटिंग्स है। अगर बीम पेनिट्रेट होकर रेड पे गई तो रेड कलर देगी, अगर ये हल्की थी तो ग्रीन कलर देगी, अगर थोड़ी सी हल्की से ज्यादा स्ट्रेंथ है वो अंदर जाएगी तो और दो कलर देगी, वो येलो एंड ऑल, लेकिन चार ही कलर मिलेगी आपके पास, ठीक है, ऑरेंज और येलो आपको मिलेगा और सारे कलर्स नहीं मिल सकते। लेकिन ये इसमें पिक्सल्स का मसला नहीं है, ये कहीं पर भी आ सकती है, यानी कि क्योंकि मैंने आपसे कहा जो आपका वेक्टर स्कैन है वो अगर लाइन डालिए बिल्कुल जहां मर्जी हो, जहां लाइन है उधर ही पिक्सल करना है, पिक्सल नहीं चलेगा इधर। तो उसमें यही मसला है कि जो बीम पेंट्रेशन है वो कहीं पर भी मैं डाल के उसको कर सकता हूँ, लेकिन अब अगर रास्टर ग्राफिक्स मेरे पास है, रास्टर ग्राफिक्स में मैंने पिक्सल्स बनाए हुए हैं, उस पिक्सल्स के हिसाब से मैंने इसके ऊपर यहाँ पे इस पिक्सल्स के इसके आगे में लगा रहा हूँ, ये गोल गोल छानी जैसी लगाई है, ओके, इट्स कॉल्ड शैडो मास्क। क्लास है जी सर, सर वो एल होने करते हैं फिर। यस सर, यस सर, क्लास चल, ओके, वी विल एंड इट टुडे, वी विल कंटिन्यू दिस। आदाब सर, ऑल द बेस्ट। ओके सर, थैंक यू सर। मुझे कॉलेज जाना है, अपने वन स्क्रीनशॉट ऑफ पीर अंजुम। सो एक सेकंड आजाद, क्या हुआ, तो सो 302 आज क्लास में। ओके।